بسم الله الرحمن الرحيم هو الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن. اگر اس کو آپ ایک دائرے میں لکھیں هو الأول هو الآخر هو الظاہر هو الباطن تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ میں ہی ابتدا ہوں, میں ہی چھپا ہوا ہوں, میں ہی ظاہر ہوں, کیا مطلب ہوا اس؟ رہنما بالکل شہ محیط بھی یہی ہے, ہوا لفظ ہوا ناخذ ہوا ظاہر ہوا بات. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ ہے وہ ان راجعون, ہر چیز اللہ کی طرف سے آ رہی ہے اور اللہ کی طرف لوٹ رہی ہے. تو چیز جب آئے گی تو ظاہر ہے اس کی کوئی اور شکل, جب ریل چلتی ہوئی ہوتی ہے, ریل دائرے میں ریل چل رہی ہے تو آپ یہ تو کہیں گے کہ ریل ہے, لیکن ریل اگر اسپیڈ سے چلتی ہو تو آپ کو ڈبے الگ الگ نظر نہیں آئیں گے, اس میں جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ بھی نظر نہیں آئیں گے ایک ہوا کی طرح. دوسری مثال یہ ہے کہ آپ ریل میں بیٹھے ہوئے ہیں, رفتار تیز ہے, دونوں کناروں پر درخت لگے ہوئے ہیں, آپ ان درختوں کو کسی بھی طرح شمار نہیں کر سکتے. کیا کر سکتے ہیں؟ بلکہ اگر رفتار تیز ہوگی تو ہم یہ بھی نہیں پہچان سکتے کہ کون سا درخت ہے. تو اب یہ جو ریل چل رہی ہے, ریل کی جو رفتار ہے وہ ایک رفتار وہ ہے جس رفتار سے آدمی چلتا ہے, اور ایک رفتار وہ ہے کہ ریل میں بیٹھا ہوا آدمی نظر ہی نہیں آتا, ریل کے ڈبے بھی الگ الگ نظر نہیں آتے. آدمی جنت میں رہتا تھا, وہاں ٹائم اسپیس دونوں تھے لیکن دونوں کے بارے میں کوئی معلومات نہیں تھی, بس تھے بس. اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ صاحب جنت دو میل کی ہے, چار میل کی ہے, دس میل کی ہے, پچاس میل کی ہے. اسی طرح وہ کھانا پینا کا جو وہاں بیان کیا گیا ہے, پھل لگے ہوئے ہیں تو آپ کا دل چاہا اور اوپر سر اٹھایا تو درخت میں پھل لگا ہوا ہے, تو جنت کی جو فضا ہے وہ بالکل الگ ہے. اس وقت ہمارے سامنے جو بات سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے, نگیٹو پازیٹیو ہے کیا, لیکن ان دونوں کی حیثیت کیا ہے؟ یہ نگیٹو پازیٹیو جو ہم بولتے ہیں, ہم تو اس لیے بولتے ہیں کہ جو چیز ہمیں نظر آ رہی ہے مادی وجود میں اس کو ہم پازیٹیو کہتے ہیں, اور جو چیز مادی وجود میں ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے اور وہ موجود ہے اس کو ہم نگیٹو بولتے ہیں. تو یہ ہے کہ یہ جو جنت کا تذکرہ ہے اس کو ذرا اس میں شامل نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ پھر وہ سبجیکٹ ہی الگ ہے. اب ہماری جو حرکت ہے, جو بھی حرکت ہے, کھانے کی, پینے کی, چلنے پھرنے کی, اس کا تعلق پازیٹو سے نہیں ہے, اس کا تعلق ہی نگیٹو سے ہے. اگر گاڑی میں پیٹرول نہ ہو تو گاڑی نہ آگے جائے گی نہ پیچھے جائے گی. اس کا مطلب ہے پیٹرول جو ہے وہ گاڑی کی زندگی ہے. اسی صورت سے ہمارے اندر دو رخ متعین ہیں جو ہمیں زندہ رکھے ہوئے ہیں. ایک رخ وہ ہے جس کو ہم مثال کے طور پر پیٹرول کہہ سکتے ہیں, اور ایک رخ وہ ہے جو باڈی ہے. تو اگر ہم پیٹرول کو روح کا نام دے دیں تو وہ بھی ایک طاقت, پیٹرول کیا ہے, وہ ایک طاقت ہی ہے, انرجی ہے, توانائی ہے. تو اسی طرح روح کا جب ہم تذکرہ کریں گے تو سمجھنے کے لیے ہم یہی کہیں گے روح بھی ایک طاقت ہے, انرجی ہے اور توانائی ہے.
जब तक तवानाई नहीं होगी उस वक्त तक कोई चीज हरकत नहीं करेगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि तवानाई जो है वो नेगेटिव है और तवानाई की जो हरकत है वो पॉजिटिव है। क्योंकि हम वाकिफ में बैठते हैं उसमें, इसलिए कहते हैं ये रेल जा रही है। तो अब ये रेल का पॉजिटिव क्या हुआ कि रेल खड़ी हुई है, आप डिब्बे के सामने खड़े हैं, आप बातें भी कर रहे हैं, और जब रेल तूफान मील की स्पीड से चल रही है, अब आपके अगर आपको पता ना हो कि ये रेल है, आप ये नहीं बता सकते क्या जी? ये बता सकते हैं? पता ही नहीं है मैं रेल क्या चीज है। तो अब इसका मतलब ये हुआ कि नेगेटिव और पॉजिटिव की जो बेस है वो रफ्तार है, टाइम है। टाइम आपको बताता है कि ये चीज है, और टाइम आपको ये बताता है ये हो सकता है फला चीज हो, फिर टाइम बताता है नहीं हमें नहीं पता है क्या चीज। यानी रफ्तार, यानी टाइम, यानी वक्त, और यानी जमाना। अब ये दो चीजें जो नेगेटिव पॉजिटिव है, उसमें दोनों चीजें एक ही हैं, लेकिन एक असल है एक उसका फोटो है। दो चीजें हो गई, एक टाइम हो गया, टाइम नेगेटिव है, और एक स्पेस हो गया, ये पॉजिटिव है। तो जब तक आदमी पॉजिटिव रहता है तो जमीन पर चलता फिरता है, खाता पीता सब कुछ करता है, और जब वो पॉजिटिव नेगेटिव बनता है तो आपका ये जो जिस्म है ये इस तरह जर्रात में तब्दील हो जाता है कि मिट्टी के जर्रात में भी इसको आप तलाश नहीं कर सकते, जबकि वो हड्डियाँ गोश होश ये वो सब मट्टी के जरात बन जाते हैं। तो मट्टी के जरात बिखरे हुए चीजें, इतने बिखरे हुई चीजें कि आपकी उसकी कोई शक्ल बयान ना कर सके, वो क्या हुआ, वो नेगेटिव हो गया। लेकिन जब उन जरात से आप एक तस्वीर बना लें तो वो पॉजिटिव हो गया। तो अब दो चीजें, नेगेटिव पॉजिटिव। नेगेटिव को हम ज्यादा वजाहत कर करें तो रूह है, और पॉजिटिव जितना है रूह ने जो मादी वसाइल को इकट्ठा करके तस्वीर बनाई है, गुड्डा बनाया, गुड़िया बनाई है, हाथ पैर ये दिल हुई सब लगा दिए, वो क्या है, वो पॉजिटिव। तो नेगेटिव मौजूद रहता है तो पॉजिटिव मौजूद रहता है। अब नेगेटिव फोटो में से निकल गया तो फिर क्या होता है, वो सब चीजें जिसकी मकदारें टूट गई, अल्लज़ी खलक़ा हुसबा वल्लज़ी क़द्दरा फ़ादा वल्लज़ी ख़दर मदा, हर शय यहाँ मकदारों से बनी, उसी को इक्वेशन कहते हैं, उसी को फार्मूला कहते हैं। तो नेगेटिव और पॉजिटिव की बात इससे समझ में आती है कि असल जो है वो आपकी रूह है, और नकल जो है ये मादी वजूद है। बस इसको रूह को वह भी कहते हैं और अमर रब्बी भी कहते हैं। अल्लाह ताला भी फरमाते हैं इन्नमा अमरुहु, अल्लाह फरमाते हैं पस तहकीक मेरा हुक्म ये है, मेरा फरमाना ये है,
इन्नमा अम्रुहु, मेरा हुक्म यह है, इजा अरादा, जब मेरा अम्र, देखिए अल्लाह ताला अम्र को अपने आप को अलग अलग बयान कर रहे हैं, मेरा अम्र जब इरादा करता है, इन्नमा अम्रुहु इजा अरादा, जब इरादा करता है शैअन किसी तखलीक का, यकूल फिर वो अल्लाह कहता हो जा और वो यकूल और उसको मुजाहरा हो जाता है। अब इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला का जो जहन है तो सीध है, इसमें बयान किया नहीं जा सकता अल्फाज को, मैं अल्लाह ताला का जहन जो है उसमें एक प्रोग्राम है। अब वो प्रोग्राम जब अल्लाह ताला ने जाहिर फरमाया, उसको मुजाहरा चाहा, तो उस मुजाहरे में जाहिर सभी चीजें आ गई जो हमें का हो जा। अल्लाह ताला ने जो फरमाया कुन हो जा, तो क्या हो जा? अल्लाह ताला के जहन में जो उनकी सिफात से मुतालिक प्रोग्राम है, था, रहेगा कायनात का, उसका मुजाहरा। अल्लाह ताला के जहन में जब कायनाती प्रोग्राम आया और अल्लाह ताला ने यह चाह के मैं पहचाना जाऊं, मेरी मखलूक मुझे पहचाने, इरादा किया लगा। किसने इरादा किया? अम्र ने इरादा किया। अल्लाह ताला ने अम्र को अलग किया है, इन सिफत अल्लाह की, यानी अब यू कहिए इसे अल्लाह ताला की सिफत ने जब इरादा किया, तो बताइए जब इरादा किया तो उस इरादे में पूरा प्रोग्राम ही रहना था इनमें। तो अल्लाह ताला ने जब कुन यानी हो जा, क्या हो जा, ये अल्लाह ताला के जहन में मौजूद था, है, हमेशा रहेगा। जो कुछ अल्लाह ताला ने चाहा या चाहते हैं जारी है, वो उसका मुजाहरा हो गया, कायनात बन गई। अब यकूल लहू कुन फयकून, जैसे ही अल्लाह ने कहा हो जा, यानी इन्नमा अम्रुहु एक, इज़ा अरादा दो, शयन तीन, इन तीनों चीजें को जब अल्लाह ताला ने जाहिर करना फरमाया जाए, इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शयन, यानी शेयों का मखलूक कह लो, तो अब वो जब इरादा फरमाया कि ये चीज बन जाए, तो सारी चीजें अल्लाह ताला के जहन में मौजूद थी, हैं, रहेंगी। अगर आदमी भी जहन में है, जिन भी जहन में है, और ये हसरातुल अर्ज भी जहन में है, घास फूस, आसमान जमीन, चांद सूरज सितारे, जन्नत दोज़ख, सब प्रोग्राम है। उस प्रोग्राम को, इज्तमाई प्रोग्राम को अल्लाह ताला ने कहा कि तखलीक हो जा, कुन तखलीक हो जा, बन जा, वो बन गए। अब उसके बाद इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शयअन अन यक़ूला लहू कुन फ़यकून, जैसे ही अल्लाह ने कहा ये बस ये जो मेरा प्रोग्राम है जहन में, ये हो जा, फ़यकून, प्रोग्राम बन गया। अब जब प्रोग्राम बन गया, तो अब यहाँ फिर दो बातें जिसे बहस हो गई। एक वो जिसने कुन कहा, वो खालिक व मालिक, मुईद, कादिर मुतलक, उसके जितने भी नाम हैं, और एक वो जो हो जा के नतीजे में मुजाहरा हुआ, मैं आदमी का मुजाहरा हुआ, जिन का मुजाहरा हुआ, फरिश्तों का मुजाहरा हुआ, जन्नत दोज़ख का मुजाहरा हुआ, मुजाहरा हो गया। अब उस मुजाहरे को ये पता नहीं था कि मैं क्या हूँ, कौन हूँ, गिदड़ हूँ, भैंस हूँ, बिल्ली हूँ, बकरी हूँ, आदमी हूँ, मैं क्या हूँ। तो अल्लाह ताला ने फिर उसका मुजाहरा इसलिए किया कि सबसे पहले समाअत अता फरमाई, सुनना,
समाप्त अता फरमाई तो जहन में एक नश उभरा कि इस आवाज को समझना चाहिए, ये कौन है, कौन कह रहा है मैं तुम्हारा रब हूं। तो इसका मतलब ये हर हर मखलूक का एक तशख्खुस कायम हो गया कि किसी बनाने वाले ने हमें मुतवज्जे किया है कि मैंने बनाया तुम्हें। उस वक्त तक मखलूक के जहन में ये था ही नहीं मैं कौन हूं, कहां हूं, किस तरह। जब मखलूक ने अपने अलावा अल्लाह ताला का जलवा देखा तो जहन में एक शऊर पैदा हुआ, अच्छा ये है हमारा बनाने वाला, ये है हमारा बनाने वाला। अब वो अब मखलूक खालिक का रिश्ता कायम हो गया। जब कहे कि ये है हमारा बनाने वाला तो आलम तहय्युर में जो मखलूक थी वो बाहर आ गई, क्योंकि हमारे अलावा भी कोई है। पहले उन्हें नहीं पता था कि हमारे अलावा भी कोई है, बस तो लोगों ने कहा कालू बोला जी हाँ हमारे रब हैं। अब जब उन्होंने ये कहा कि आप हमारे रब हैं, तस्लीम कर लिया और सजदे में चले गए, तो अब ये कौन सी कैफियत पैदा हुई कि उनके अंदर शऊर पैदा हो गया, इकरार इनकार। अलस्तु बिरब्बिकुम का मतलब ये क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, ये नहीं अलस्तु बिरब्बिकुम मैं तुम्हारा रब हूं। चलो अगर ये भी कह रहे, लेकिन ये सूफी हज़रात इसकी तफसीर इस तरह बयान करते हैं कि अल्लाह फरमाया देखो क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं। तो मखलूक ने क्योंकि एक चीज सामने कालू मजा कहा जी हाँ आप हमारे रब हैं और सजदे में चले गए। अब इसके अलग अलग आप अलग अलग लिखें समझें, अल्लाह ताला के जहन में प्रोग्राम आया, जहन में आया कि लोग मुझे पहचाने, ठीक है। अब पहचानने के लिए जाहिर है कोई ऐसी चीजें होनी चाहिए जिनको मखलूक देख के समझे। समझने के लिए जरूरी था कि आंखें भी हों देखें, समझने के लिए जरूरी था कि कान भी हों, समझने के लिए जरूरी भी है कि इनकार या इकरार करे आदमी, और समझने के लिए यह भी जरूरी है कि चाहे तो इनकार करे और चाहे तो इकरार करे। समझ उसके लिए फौरन दिमाग पहले ही से जो तश्कील पाया हुआ था उस दिमाग के अंदर ये सलाहियत या सिफत अल्लाह ताला की बकिल हो गई कि पहचानना जो है एतराफ करना, इकरार करना, अहद करना ये पहचानने के लिए जरूरी है। तो क्या हुआ, पहले अल्लाह ताला ने खून फरमाया, पहले अल्लाह ताला ने खून फरमाया, सारी कायनात तख्लीक हो गई। कौन सी कायनात, जो अल्लाह ताला के जहन में थी है रहेगी, वो तख्लीक हो गई। अब तख्लीक के बाद ये हुआ कि तख्लीक मुझे पहचाने। अब पहचानने के लिए जरूरी है कि मखलूक देखे, आवाज सुने, उसको अंदर ये सलाहियत बेदार हो जाए कि चाहे तो इकरार करे चाहे इनकार करे। जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नी अना रब्बुकल आला, मैं तुम्हारा रब हूँ, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ये अमलन हुआ है यहाँ कोह तूर पर। तो अब ये जो है तो अब हुआ ये कि जो कुछ है, बात मुख्तसर ये है कि अब जो पहचाना है, पहचानना है मखलूक का, तो मखलूक कहीं ठहरेगी भी, कहीं जगह भी होगी भाई उसके।
उसके लिए वसाइल भी जरूर बैस आएंगे, खाना पीना नस्ल का बढ़ना जाना आना। अब अगर ये 10 लाख साल पहले की जमीन है तो ये तो नहीं कह सकते कि आज भी इनके 10 लाख से ज्यादा है, वो भी जरूरी है। इसलिए कि अल्लाह ताला की जात में गिरामी जो है उसके लिए मखसूस है कि वो हमेशा से जिंदा रहेगा, हमेशा से जिंदा है। तो अब ये सारी चीजें वजूद में आ गई, अब वजूद में तो आ गई, लेकिन इसके साथ साथ ऐसी बातें हुई कि वो बगावत भी हुई, यानी इबलीस से बगावत की। अब यहां फिर दो रुख बन गए, एक रुख ताबेदारी का बन गया और एक रुख नाफरमानी का बन गया शैतान की वजह से। तो अब नाफरमानी और फरमा बरदारी के फर्क को समझाने के लिए अल्लाह ताला ने पैगम्बरान किराम अलैहिस्सलाम का सिलसिला शुरू किया। लेकिन क्योंकि अब ताकतें दो सामने आ गई, वो जो ताकत बहकाने वाली है उसको भी अल्लाह ने इख्तियार दे दिया, भाई तुम पे जो बहका सके बहका। लेकिन साथ साथ अपनी मखलूक को भी इख्तियार दिया कि अगर तुम शैतान की बात नहीं मानोगे तो शैतान तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, मेरी बात मानोगे मैं कादिर मुतलक मुईद हूँ, कदीर हूँ और हाकिम हूँ। अब लेकिन मखलूक के जहन में शक पैदा हुआ, शक पैदा कहाँ हुआ, जब अल्लाह ताला ने कहा कि इस दरख्त के करीब न जाना, वला तक़रबा हाज़िह शजरत फ़तकूना मिनज़ ज़ालिमीन, जन्नत है रहो खाओ पियो कुछ कोई पाबंदी नहीं कुछ नहीं, फ़कुला मिना रगदन है सोचे तुम जहाँ से दिल चाहे खाओ, लेकिन शर्त क्या है, रगदन खुश होकर। जिले की जन्नत एक ऐसा जोन है वहाँ खुशी के अलावा कुछ है ही नहीं, खुशी के अलावा अगर कोई दूसरा रुख सामने आएगा जो तो जन्नत उसे रद्द कर देती, उसे कबूल ही नहीं करती, रद्द नहीं सोचे, खुश होकर खाओ पियो जहां से दिल जाए। लेकिन बहरहाल आदम पैदा हो गए, जिन्नात बगावत की नफरमानी की जैसे अब आदमी कर रहे हैं, तो आदम अलैहिस्सलाम से भी भूल चूक हो गई, शैतान ने अपना काम किया, उसने कहा तो ना कि मैं तो बहकाऊंगा, जिस तरह भी होगा बहकाऊंगा, नहायत बुरी चीज को अच्छी करके जाहिर करूंगा। वो हुआ तो अब अल्लाह ताला ने जब ये मना फरमा दिया था कि सारी लाखों मील की जो जन्नत है इसमें जो आसाइश हुआ आराम का सामान है, फल है फ्रूट है, ये है मैदात है झूले नहरें मीठे शहद की नहर दूध की नहर, इसकी जो तारीफ बयान है वो जन्नत की किसी को मना नहीं किया, सब मान ली है, सिर्फ एक चीज को बना गया लात वगैरह हदीस से जरा। लेकिन वो नहीं रहे आलम, जो भी हुआ खता हुआ जो कसमूर हुआ तो उनका अब तुम ज्ञान ही नहीं सब लात वगैरह हदीस सजारत होता कूना मेरा ज़ालिमी, जो शख्स उसके करीब चला गया दरख्त के होता कूना मेरा वो अपने ऊपर जुल्म करेगा और उसका शुमार जालिमों में होगा, तो जालिम जन्नत में रह ही नहीं सकते। अब फिर आदम रोए, रब्बना ज़लमना अन्फुसना वे लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, रोए बहुत जुल्म किया मैंने, मोर यू
तो जाहिर है अल्लाह ताला कादिर मुतलक हैं, रहीम व करीम हैं, 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने कहा ठीक है, अब तुम वही काम करो जो जन्नत में करते थे, और जिन चीज़ों से हमने मना किया उसको ना करो, तो तुम्हारी जन्नत तुम्हें वापस कर दी जाएगी। तो अब ये जो बात हुई वो तो जो अल्लाह ने फरमा दिया हो गया, जब कुन कहने से सारी काया बन गई, ये भी रिकॉर्ड हो गया। अब आदम रोए धोए, रब्बना ज़लमना अनफुसना, कि अल्लाह अगर आप माफ़ नहीं करेंगे तो हम कहाँ जाएंगे, गलती हो गई। अल्लाह ताला को आंसू बहुत पसंद है, हाजी इनकी सारी तौबा इस्तग़फ़ार बहुत पसंद है, 70 माओ से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। पर उनका ठीक है, अगर आदम अलैहिस्सलाम ने और हम सब ने, आदम की औलादों ने, अल्लाह ताला के इरशाद के मुताबिक पैगंबरों की तालीमात पर गौर किया, शैतान को रद्द किया, अल्लाह ताला ने यहाँ ये भी फरमाया कि शैतान तुम्हें बहुत बहकाएगा, बहुत परेशान करेगा, उसके लिए है कि तुम मुझसे रुजू करो, मुझसे माफ़ी मांगो। लाहौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अलील अज़ीम का मतलब ही है, तो मैं तुम्हारी जन्नत वापस कर दूँगा। तो अब ये जो है वक्त, वक्त इसको अल्लाह ताला ने वक्त कहा, नेगेटिव जो है वो वक्त है, और वक्त को अल्लाह ने फरमाया है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक, ली मा अल्लाह वक्तुन, हुज़ूर ने फरमाया मेरा अल्लाह के साथ वक्त में साथ है, यानी वक्त अल्लाह है, ज़मान अल्लाह है, मकान इम्तहान का है। ये उसका मुख्तसर सा ये खुलासा था कि वक्त जो है वो अल्लाह है, नेमा अल्लाह है, और वक्त के इस्तेमाल अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के मुताबिक हुआ तो वो अल्लाह के करीब जाएगा। वक्त का इस्तेमाल अगर नहीं हुआ तो देख लो, आग आग का इस्तेमाल, खाना पका लो, चाय पका लो, दूध चाय पका लो, और चाय तो उसमें हाथ डाल के हाथ चला दो, तो आपकी मर्जी है।